नमस्कार साथियों। सर्दी के मौसम में ज़्यादातर जुकाम हो जाता है, गला ख़राब रहने लग जाता है। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं, यदि हम उन पर मालिश करें और प्रेस करें तो हम इन तकलीफ़ों से दूर रहेंगे और पूरी सर्दी हमारी न तो जुकाम होगा न गला ख़राब होगा। तो देखते हैं वो पॉइंट कौन से हैं। हमारे हाथों में इंडेक्स फिंगर पर यहाँ पर 2 पॉइंट आते हैं। इनको डेली 1-1 मिनट तक हम मालिश करें और प्रेस करें। इसके अलावा हमारे हाथ पर भी यहाँ पर 2 पॉइंट हैं। इन पॉइंट्स पर भी 1-1 मिनट मालिश करनी है, प्रेस करना है। इसके अलावा हमारे टांगों में यहाँ पर 2 पॉइंट आते हैं। इन पर भी डेली 1-1 मिनट मालिश करनी है और प्रेस करना है। इसके अलावा हमारे अंगूठे की ऐसे मालिश करनी है और ऐसा करने से 3 से 4 दिनों में ही अगर हमारे जुकाम, सर्दी, खांसी या गला ख़राब है वो ठीक हो जाता है। और सप्ताह में यदि 2 या 3 बार हम ये मालिश करते रहें और इन पॉइंट्स पर प्रेस करते रहें तो पूरी सर्दी हम सर्दी, जुकाम और टॉन्सिल से दूर रहेंगे। ये बीमारियां हमसे कोसों दूर रहेंगी। और इन पर 1-1 मिनट प्रेस करना है। 1-1 मिनट इनको प्रेस करें, इन पर मालिश करें। तिल के तेल से हम मालिश कर सकते हैं। तो इससे हम सर्दी, खांसी, जुकाम और टॉन्सिल से दूर रहेंगे। वीडियो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।